क्या नाम आपका? लव त्यागी। तो आपको पता है कि एमपी और राजस्थान में खांसी का सिरप पीने से बच्चों की मौत हुई है। हाँ, जानकारी तो आई है अभी थोड़ी देर पहले ही। तो आप अपने यहाँ क्या करते हैं अगर बच्चों को खांसी होती है तो? पहले तो कफ से स्टोर से लाके कफ सिरप ही दिया जाता है कोई। तब सिर्फ डॉक्टर की सलाह से नहीं देते? नहीं, डॉक्टर की सलाह से भी अगर जो कम खांसी हो तो फिर अपने आप भी ले आते हैं स्टोर से जाके, मेडिकल स्टोर से। लेकिन ऐसी खबरों को सुन के क्या नहीं लगता कि नुकसान तो हो सकता है? ऐसी खबर सुन के तो बिल्कुल हम डरे हुए हैं कि कभी कोई स्टोर वाला नकली दवाई देके हमारे साथ भी कोई घटना घटित कर सकता है। ये जरूरी कोई बच्चों को खांसी हो, किसी बड़े को भी खांसी हो सकती है, वो ऐसी दवाई लेगा तो उसकी भी मृत्यु हो सकती है।